ये जो आप अपने स्क्रीन पे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट देख रहे हो, ये एक रियल इंस्ट्रूमेंट है जो कि 35,000 साल पुराना है और जर्मनी के एक केव में इसे पाया गया था। और आप देख सकते हो कि ये कैसा है, और इसके ऊपर आप कई आर्टिकल्स को भी देख सकते हो कि आर्कियोलॉजिस्ट्स अनअर्थ ओल्डेस्ट म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट एवर फाउंड। और ये घटना है साल 2009 का। 35,000 साल पुराना एक इंस्ट्रूमेंट। पता है कि जो लोग कैट्स अपने घर में रखते हैं, बिल्लियां, उनको उनके स्मेल से प्यार हो जाता है। कैट का जो माथे का स्मेल होता है वो बहुत पसंद आता है उन लोगों को जिनके ऊपर जो कि कैट पालते हैं। तो एक्चुअली में कैट स्मेल भी मिलता है, और वो ऐसा कहा जाता है कि वो किसी भी चीज पे छिड़क देने के बाद वो कैट की तरह स्मेल करने लगता है। एंड जापान में ये बहुत चलता है कैट स्मेल, एंड ये कंपनीज बहुत प्रॉफिट भी कमाती है क्योंकि इन सब चीजों का जो परचेज लेवल है वो भी बहुत है।